अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू BMT चैनल। आपके प्यारे दोस्त इमजी के साथ एक नए एपिसोड के साथ और एक नए प्रोडक्ट के साथ जिसका नाम है जीपैस इलेक्ट्रिक ग्लास केटल। जी हाँ दोस्तों, तो आज हम लोग इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट इट विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। दोस्तों, पैकिंग इज रियली वेरी गुड एज यूजुअल। ये इसका बेस है, कंप्लीट स्पेसिफिकेशन के साथ आज मैं इसका अनबॉक्सिंग करूंगा। सो वन बाय वन हर एक चीज़ को ओपन करेंगे हम लोग। ओके, सो दिस इज अ बेस with almost half meter of cable. This is 3 pin, क्योंकि मैंने ये प्रोडक्ट जो है GCC में परचेज किया है। That's the reason. अगर इंडिया में रहेगा तो that will be different, and in your countries that will be different. Anyways, let's move on. So दो ये ग्लास केटल है, सो आई नीड टू हैंडल विथ केयर। So now it's coming out. Yes. तो ये है आपका ग्लास केटल। तो दोस्तों, इस प्लास्टिक को भी रिमूव कर देते हैं। सो वी हैव अ केटल इन फ्रंट ऑफ अस। ये रहा, इट इज 1.8 लीटर्स मैक्सिमम। पानी जो है आप 1.8 लीटर्स डाल सकते हैं। ग्लास बॉडी है। ये रहा आपका ऑन एंड ऑफ बटन। पानी बॉईल होते ही अपने आप कट ऑफ हो जाएगा ये। दिस इज हाउ यू कैन ओपन। यहाँ पर LEDs हैं। ये LEDs जो है जब आप वाटर बॉईल करेंगे तभी ऑन हो जाएगा। जी हाँ, सो ये जो है मैं आगे वीडियो में दिखा दूंगा आपको। इसका स्पेसिफिकेशन मैं आपको दे देता हूँ मॉडल के साथ। ये मॉडल है जीपैस का GK9901N 1.8 लीटर्स 360 डिग्री कॉर्डलेस इलेक्ट्रिक जग। तो 360 डिग्रीज इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि इस बेस के ऊपर आप किसी भी एंगल से आपको मूव कर सकते हैं। यस, और ये आता है 2 इयर्स वारंटी के साथ, और इसका पावर जो है 220 to 240 का है। जी हाँ, तो दोस्तों ये रहा इस मॉडल का स्पेसिफिकेशन। आप कैसे यूज़ कर सकते हैं वगैरह वगैरह हर चीज़ जो है इसमें रहेगा। और ये रहा इसका वारंटी। आप जब मॉल्स में इसको परचेस करेंगे यू नीड अ डिफरेंट वारंटी। ये जो है जीपैस का है, तो आपको जो है जब मॉल में परचेस करेंगे आपको वारंटी अलग सा मिलेगा। और मुझे इसका वारंटी जो है 2 इयर्स का मिला है, एक्सेप्ट दिस ग्लास। जी हाँ, अगर एक ग्लास नीचे गिर गया और ब्रेक हो गया, आई वोंट गेट अ वारंटी। रेस्ट हर एक चीज़ के ऊपर मुझे 2 इयर्स का वारंटी दिया गया है। जी हाँ, सो लेट्स मूव ऑन। लेट मी टेल यू द डिसएडवांटेज एंड एडवांटेज ऑफ दिस केटल। वैसे हम सब लोग जो हैं केटल्स जो हैं रेगुलरली यूज़ करते हैं, चाय के लिए, कॉफ़ी के लिए, हर एक चीज़ के लिए। मोस्ट ऑफ द टाइम वी यूज़ दिस। जी हाँ, तो लेट मी टेल यू इस ग्लास केटल का एडवांटेज क्या है। इसका प्रोज जो है मैं आपको बोल देता हूँ। एक चीज़ अच्छा है कि आप इसको इजीली क्लीन कर सकते हैं। जी हाँ, इसको आप इजीली क्लीन कर सकते हैं। अगर कुछ डर्ट भी है तो प्रैक्टिकली आप यहाँ पर देख सकते हैं। वेराज लेट मी शो यू, दिस इज माय ओल्ड केटल, अ प्लास्टिक केटल। मैं इसमें यहाँ पर डर्ट जो है, गंदगी जो है, मैं ट्रांसपेरेंटली नहीं देख सकता हूँ, बट हियर यू कैन सी प्रैक्टिकली हम लोग कुछ भी गंदगी जो है देख सकते हैं। जी हाँ,
और एक चीज़ जो है आप यहाँ इस पर देख सकते हैं, रियली इट इज़ माशाल्लाह स्टाइलिश, बेटर देन दिस। जी हाँ, और रस्ट की भी कोई गुंजाइश नहीं है क्योंकि तो ये ग्लास केटल है। सो लेट्स गो ऑन। इसका कॉन्स जो है वो भी मैं बोल देता हूँ आपको। एक ही कॉन है कि आप ये जहाँ पर भी लेकर जाएंगे, आप कहीं से कहीं मूव कर रहे हैं तो यू नीड टू हैंडल इट वेरी केयरफुली, दो इट इज़ ग्लास बॉल। ओके, सो लेट्स मूव ऑन टू प्लास्टिक केटल। ये मेरा पुराना केटल है। जी हाँ दोस्तों, दिस इज़ माई ओल्ड केटल। इसको क्लीन करना भी थोड़ी तकलीफ़ है। जी हाँ, बट एक चीज़ है कि ग्लास केटल और आपके प्लास्टिक केटल में प्राइस डिफरेंस आएगा आपको। जी हाँ, आपको प्राइस डिफरेंस मिलेगा ऑलमोस्ट लाइक, मैं कतरी रियाल में बोलूँ तो यू गेट अ प्राइस डिफरेंस ऑफ 20 to 30 रियाल्स। जी हाँ, और ये केटल जो है मैंने परचेज़ किया है 50 रियाल्स एंड दिस विल कॉस्ट यू अराउंड लाइक 30 रियाल्स। सो 20 रियाल्स का डिफरेंस है इन दो चीज़ों में। ओके, तो लेट्स मूव ऑन। एक चीज़ यहाँ पर एडवांटेज ये है कि इस केटल को आप कहीं पर भी लेकर जा रहे हैं तो डरने की ज़रूरत नहीं है, और लाइट वेट है। ये थोड़ी सी वेट है, लोग कहते हैं कि इट्स टू वेटी। नहीं, आजकल ऐसे प्रोडक्ट्स आए हैं ग्लास के कि ये केटल जो है बहुत लाइट वेट है, सिमिलर टू दिस। 100 to 100 ग्राम्स की वेट डिफरेंस रहेगी। जी हाँ, तो लेट्स गो ऑन, मूव ऑन टू दिस कॉन्स। इसमें दोस्तों एक डिसएडवांटेज, बहुत बड़ी डिसएडवांटेज ये है कि यहाँ पर और जब हम लोग वाटर बॉईल करते हैं, ये प्लास्टिक को लेकर बॉईल करेगा तो इट कंटेन्स द BPA इन दिस, बट हियर यू आर यूजिंग अ ग्लास बॉडी। यस, ग्लास बॉडी यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर जो है आप, मैंने जैसे आपको कहा कि क्लीन करने के लिए बहुत तकलीफ़ है, रस्ट हो सकता है यहाँ पर। जी हाँ, इन दो चीज़ों में अभी मैंने आपको स्पेसिफिकेशन तो दे दिया है। तो दोस्तों आप मुझे बताएं कमेंट्स बॉक्स में कि आपको कौन सी केटल अच्छी लगी, प्राइस वाइज, स्टाइलिश वाइज और प्रो और कॉन्स के साथ। सो चलिए हम इस केटल को अभी पानी डालकर हीट करके देखते हैं, हाउ इट वर्क्स, हाउ इट लुक्स। चलिए दोस्तों, लेट्स मूव ऑन। कर दिया है, सो लेट्स स्विच ऑन नाउ। वाओ, माशाल्लाह, LED लाइट्स जो है, जैसे मैंने आपको स्पेसिफिकेशन में बोला था, ब्लू लाइट्स, LED लाइट्स हैं। तो अपने आप कट ऑफ हो जाएंगे इसका जब एक बार पानी जो है हीट हो जाएगा। सो लेट्स वेट, पानी को बॉईल होने के लिए देते हैं एंड लेट्स सी हाउ इट लुक्स। दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि मेटल, प्लास्टिक और ग्लास केटल, इन तीनों में वन ऑफ द बेस्ट केटल है ग्लास केटल्स। अगर आप प्लास्टिक केटल्स या मेटल केटल्स यूज़ कर रहे हैं, इट्स बेटर टू रिप्लेस विद अ ग्लास केटल, बिकॉज मेटल केटल्स एज वेल एज प्लास्टिक केटल्स कॉज लॉट ऑफ डिजीजेस। दो हम इसको रेगुलर यूज़ में यूज़ करते हैं केटल्स को, तो इसके लिए बेटर है आप ग्लास केटल यूज़ करें। और इसका प्राइस जो है मैंने ऑलरेडी आपको बोल दिया है। इफ़ यू आर गोइंग टू परचेज दिस इन कतर, दिस कॉस्ट यू अराउंड लाइक 50 रियाल्स इन अंसार गैलरी। जी हाँ, अंसार गैलरी में आपको ये केटल जो है आपको 50 रियाल्स में मिलेगा। और एक एडवांटेज इसमें यहाँ पर है कि जब आप प्लास्टिक केटल या मेटल केटल जब यूज़ कर रहे हैं, यू वोंट कम टू नो कि पानी कितना बॉयल हो रहा है। जब हम लोग यूजुअली प्लास्टिक केटल और मेटल केटल से पानी हीट होने के बाद में पोर करते हैं, इट विल बी टू हॉट। जब चाय पीना है या कॉफ़ी पीना है या कोई और चीज़ के लिए हम लोग लिमिटेड गर्म चाहिए पानी, तो हम लोग यूज़ नहीं कर सकते हैं। बट हियर वी कैन सी ओके, इतना ही मुझे
गर्म चाहिए, हॉट इतना ही चाहिए, तो आई कैन जस्ट पावर इट ऑफ मैनुअली। तो देखिए दोस्तों, आप देख रहे हैं कि पानी गर्म हो रहा है। सो लेट्स सी हाउ इट लुक्स नाउ। तो ये चीज़ें हैं मेटल केटल्स, प्लास्टिक केटल्स और ग्लास केटल्स के। अगर आपको ये चैनल आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और लाइक कीजिए। ऐसे आप DIYs भी मेरे देख सकते हैं, कॉपर पर, जी हाँ, और आयरन पर मैंने DIYs किए हैं, तो आप इसको ज़रूर देखें, उस पर भी कमेंट करें और शेयर करें। सो दिस इज़ रियली गुड। ये केटल मैं फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहा हूँ, बट इट इज़ रियली गुड। तो देखिए दोस्तों, हमारे पानी गर्म हो रहा है। अब इसको ऑटोमेटिकली कट ऑफ होना चाहिए वंस इट इज़ बॉइल्ड। ग्लास केटल्स में आपको डिफरेंट ब्रांड्स मिलेंगे। जैसे मैंने कहा पहले, अगर आप सेम ब्रांड के लिए जा रहे हैं तो आपको प्लास्टिक केटल्स और ग्लास केटल्स में सिर्फ आपको 20 to 30 रियाल्स का डिफरेंस रहेगा। सो इट्स बेटर यू गो फॉर दिस ग्लास केटल। वाटर बॉयल हो रहा है, आई कैन सी दैट। ओके, जैसे मैंने कहा था, ऑटो कट ऑफ हो गया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। थैंक यू। हैव अ नाइस डे। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ।